So this is session number 35. In this session, we'll talk. I'll tell you about code books and other materials. So 12 students have joined. Let's wait for a few more and then I'll start. This is once again, I'm telling you that you have this in the same chapter number 4, and I hope you must have this one with you. ये किताब पूरी अगर आप लोग ले लें तो बहुत अहम किताब है. It's a very important book from English language teaching point of view. If you want to be a good English language teacher, you must know about these things. Remember, language teaching or teaching is not as easy as we all think. Teaching is a complete art, especially when we are teaching in English language. So it is a totally different or new, different field. But language teaching is different at school level, at college level, at university level, and of course at English language centers level. English language centers are especially built for this purpose, that they have to provide English language, they have to teach English language. So they are professional. So yahan pe approach alag hoti hai, techniques bhi alag hoti hai, but procedure bhi thoda different hota hai. Uski bahut sari wajahat hoti hain. To hame as a student, aapko as a student in sab cheezon ka maloom hona chahiye, taki aap jis context mein bhi jaye to wahan pe aapko masla na ho, problem na ho. Is that clear? Yes, sir. Course book. What is course book and how important is it? Can anyone tell me without, my slide? What is course book and how important it is? Is it? Yes, जो भी आपके नॉलेज में जो आपने आपके तजुर्बे में you can share with all the class fellows and with me. Yes, I will appreciate if you say something. Sir, course book means the books by which we are learning, and it's important because we get cues for other information, for other knowledge. Okay, और कोई जो share करना चाहेगा, भाई अपने ख्यालात के हिसाब तो कर लेगा ना, इसमें कौन सा आपको पढ़ के बताना है, अपने तजुर्बे की रोशनी में आप बता सकते हैं कि कोर्स बुक क्या है. कोर्स बुक तो वो चीज़ है जो आपको शुरू से ही इस्तेमाल करनी पड़ रही है. Everywhere we have certain course books and materials which we have to use. Okay, if you don't participate, doesn't matter. याद रखिए कि सब रिकॉर्ड में ऑन द रिकॉर्ड होता है जो आप पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं. ऑल दिस थिंग्स आर अप्रिशिएटेड. स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल. इट
improves your image as well, and your reputation as a student as well. Or it also shows that you are present in the class instead of being, you know, क्योंकि बाज़ औक़ात कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो ज्वाइन करने के बाद जो है आगे पीछे हो जाते हैं, चले जाते हैं कहीं, तो दे आर ऑन यू नो फाउंड ऑनलाइन, बट सिंस दिस इज नो, मतलब अगर वो यस और नो का भी नहीं कहते तो उसका मतलब है कि वो कुछ गड़बड़ है. तो काइंडली आप अपनी प्रेजेंस का भी यकीन दिलाकर रहा करें साथ साथ, ये सब रिकॉर्ड में जा रहा है और ये आपके अपलोड होगा. व्हाट इज अ कोर्स बुक? अ कोर्स बुक इज अ टेक्स्ट बुक दैट स्टूडेंट्स एंड टीचर्स यूज एज द बेसिस ऑफ अ कोर्स. इट इज अ बुक यूज्ड बाय स्टूडेंट्स व्हेन दे डू अ पर्टिकुलर कोर्स ऑफ स्टडी. एवरी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल, इवन नाउअडेज लैंग्वेज सेंटर, नॉट एवरी बट मेनी लैंग्वेज सेंटर्स हैव देयर कोर्स बुक through which they also publicize themselves, through which they also, you know, convey, they also try to make people know that they are running this and that, you know, school, college or university or you know, language center. Schools mein aapko course book milenge, you will find different course books. Colleges you will find different course book or textbook. So they are everywhere and materials are also available. तो इसके अलावा भी जब वेन यूर टीचिंग इंग्लिश लैंग्वेज, सो यू मे ऑल्सो मेक योर ओन यू कैन से मटीरियल थ्रू योर क्रिएटिविटी. सो अ कोर्स बुक इज अ टेक्स्ट बुक दैट स्टूडेंट्स एंड टीचर्स यूज एज द बेसिस ऑफ अ कोर्स, और उसका ताल्लुक कोर्स से रिलेटेड होता है. फॉर मेनी टीचर डिसीजंस अबाउट व्हाट टू टीच, कि क्या पढ़ाना है, आर मेनली इन्फ्लुएंस्ड बाय द कोर्स बुक दे आर यूजिंग. जो कोर्स बुक को इस्तेमाल कर रहे हैं उससे उसका ताल्लुक होता है खास होकर. नॉट ओनली डू कोर्स बुक्स ऑफर अ सिलेबस दैट टीचर्स आर एक्सपेक्टेड टू फॉलो, बट मोर इम्पोर्टेंटली दे हैव स्ट्रॉन्ग सजेशंस अबाउट हाउ देयर दिस सिलेबस शुड बी टॉट. तो क्या कहा जा रहा है कि न सिर्फ ये टीचर्स को कोर्स बुक जो है सिलेबस प्रोवाइड करता है, बल्कि ये भी बताता है कि किस तरह से इस सिलेबस को पढ़ाया जाना चाहिए. When the book has been chosen by the institution they work for, teachers often have little alternative but to follow its syllabuses and procedures. Though, as we shall see later on, that this does not necessarily mean that they have to change the way they teach. Yaad rakhiyega, we are talking about English language, we are talking about language teaching. Hum language teaching ki baat kar rahe hain, of course right now we are talking about ELT, English language teaching. उस कॉन्टेक्स में बात कर रहे हैं, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट मैथमेटिक्स टीचिंग और अदर सब्जेक्ट टीचिंग. उनका जाहिर अलग थोड़ा डिफरेंट होगा मामला, बट इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग की हम बात कर रहे हैं. ईएलटी की एक पूरी एक दुनिया है, बहुत बड़ी मार्केट है ईएलटी के. मिडिल ईस्ट में इसकी बहुत डिमांड है, एंड यू नो पाकिस्तान, इंडिया, अगर आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, इसकी आप इन ममालिक की आबादी को ही अगर आप जो है जमा कर लें तो कितनी बन जाएगी आबादी भाई. आप सिर्फ इन चार ममालिक की आबादी जमा कर लें तो व्हाट डू यू थिंक, व्हाट विल बी द यू नो नंबर ऑफ पॉपुलेशन. सर आई थिंक इट्स अनकाउंटेबल, वेरी ह्यूज. We can't say uncountable. Uncountable तो लिखेंगे, खैर ऐसा भी नहीं है. India's population is 1 अरब 35 करोड़, I think 30 or 35 crore. Means you can say 1,350 million. तो million problem हो जाएगी. हम इसको उर्दू में कह लेते हैं 1 अरब 30 से 35 करोड़. पाकिस्तान की माशाल्लाह population है 22 करोड़ से ज़्यादा ही होगी. तो ये एक अरब 30 को 22 से कर लें तो बन जाएगा 1 अरब 55 करोड़ समझ लें आप. फिर अगर बांग्लादेश की आबादी इसमें ऐड कर लें तो वो 16-17 करोड़ माशाल्लाह वो हैं. तो इस तरह से ये बन जाएंगे 1 अरब 70 से 75 करोड़. श्रीलंका की 3-4 करोड़. पॉपुलेशन जो है वो इंक्रीज करती है, डिक्रीज नहीं करती, तो इससे और भी तादाद बढ़ी. तो तकरीबन 1 अरब 80 करोड़ की ये आबादी है. चाइना में इंग्लिश को एज अ सेकेंड लैंग्वेज, चाइना में इंग्लिश को एज अ फॉरेन लैंग्वेज के तौर पे इस्तेमाल करते हैं. दे डोंट लर्न इंग्लिश एज अ सेकेंड लैंग्वेज. याद रखिएगा,
there is a difference between English as a second language, English as a foreign language. अरब कंट्रीज में पहले इंग्लिश जो था एज अ फॉरेन लैंग्वेज के तौर पर इस्तेमाल होता था. अब मेरे ख्याल से इंग्लिश का वहाँ पे इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है एज दे आर गेटिंग क्लोजर एंड क्लोजर टू अमेरिका. सो देयर इन्फ्लुएंस देयर लैंग्वेज इज ऑल्सो इन्फ्लुएंसिंग देम. अब मैंने ये सुना है कि जैसे कुछ अरब कंट्रीज है जहाँ पे अरब कंट्रीज की एक खास बात ये भी कि वहाँ पे ज़्यादातर आबादी बाहर की है. फॉर एग्जाम्पल UAE की अपनी जो आबादी है वो टोटल आबादी 90 लाख के इस तरह के कुछ है, जिसमें 12% जो है वो अरबी है और बाकी मेरे ख्याल से 88% जो है वो फॉरेनर्स हैं, मतलब बाहर के हैं, इंडियन पाकिस्तानीज एंड. तो उनमें बहुत सब को आती तो है अरबी, लेकिन ये है कि दे ऑल्सो यूज़ यू नो अनदर लैंग्वेज दैट इज़ कॉल्ड इंग्लिश लैंग्वेज. अब जो बाहर का होगा वो किस जबान में बात करेगा, वो लिंगुआ फ्रैंका वहाँ पर यूज़ करेगा इंग्लिश लैंग्वेज. सिमिलरली देर आर अदर कंट्रीज वेयर यू विल फाइंड इंग्लिश एज अ इज एन इंटरनेशनल लैंग्वेज. तो तकरीबन ये सब अगर हम मिला लें तो ये तकरीबन 1-2 अरब के करीब की आबादी बन रही है, यानी कि समझ लें आप दुनिया का 30%. चाइना को हटा के, चाइना को इंक्लूड कर लें अगर एज अ फॉरेन लैंग्वेज के तौर पर, तो ये दुनिया का 60% बन जाएगा. और फिर अमेरिका 35 करोड़ की आबादी है, एंड देन देर आर मेनी अदर कंट्रीज विच वेयर इंग्लिश इज स्पोकन एज अ फर्स्ट लैंग्वेज. सो आई मीन टू से दिस थिंग, मेरा कहने का मतलब ये कि इंग्लिश ELT का बहुत ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा अमेरिका और इन जगहों पर ELT वगैरह इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग नहीं होती, लेकिन वहाँ पे दूसरे अंदाज से होती है. वहाँ पे आप लिटरेचर जाके पढ़ा सकते हैं उनको, और वहाँ पे आप इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग को एक लिंग्विस्टिक्स के हवाले से आप उनको बता सकते हैं, पढ़ा सकते हैं. सो देयर थिंग्स आर डिफरेंट. तो यहाँ आपके पास बहुत बड़ी मार्केट है. फिर अफ्रीकन कंट्रीज हैं और बहुत सारे और कंट्रीज हैं, देयर पॉपुलेशन इज ऑल्सो वेरी हाई, वेयर यू कैन टीच इंग्लिश इज अ सेकेंड लैंग्वेज. सो कोर्स बुक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस रिगार्ड. तो उसमें क्या क्या चीज़ें जिसको हम डिस्कस करेंगे, arguments in favor of course book you can find from this book as well. ab jinhone is course book ke favor mein arguments diye wo ye kehte hain, course books are often attractively presented, yani ye course book jo hote hain wo aksar attractive hote hain. What do you say about this? Yes, Arya, are they right those who are in favor of course book, they say that they are often attractive. They provide lively and interesting material, topics and text. They are very useful for the students to look at again to remind themselves what they have been studying. Course book ki baat ho rahi hai. Pedagogic artifice miss some of the less realistic examples that preoccupy some commentator is perfectly justified. Am I audible to all of you? Yes, sir. ये जो arguments हैं, इन arguments पे आप क्या कहते हैं? As a student of this subject, what do you think? Our course book often attractive, provide lively and interesting materials. Are they useful for the students to look at again to remind themselves? Does course book have these qualities which are mentioned here? ये जो आर्गुमेंट्स हैं जो बताए जा रहे हैं, क्या ये चीजें वाकई कोर्स बुक से रिलेटेड हैं? यस सर. यस सर. अब देखिए, मैंने अंग्रेजी में आप लोगों से पूछा तो जवाब नहीं आया, जब उर्दू में पूछा तो जवाब आया. ये भी एक कम्युनिकेशन गैप होता है. तो आप यस और नो में बता दिए, पूछ लिया करें, नो प्रॉब्लम एट ऑल. इसमें कोई झिझक या हेजिटेशन नहीं होनी चाहिए. तो क्या कह रहे हैं, दे आर ऑफन अट्रैक्टिवली प्रेजेंटेड. ऑफ कोर्स ऐसा है, दे प्रोवाइड लाइवली एंड इंटरेस्टिंग मटीरियल, टॉपिक्स एंड टेक्स्ट, यानी कि ऑलरेडी आपको रेडीमेड मटीरियल मिल जाता है, बहुत कुछ मिल जाता है इस हवाले से. और हम जा रहे हैं अपनी जो एक्टिविटीज़ बनाते हैं उसमें भी हम मुख्तलिफ कोर्स बुक को यूज़ करते हुए बनाते हैं, एंड दे आर यूजफुल फॉर द स्टूडेंट्स. और स्टूडेंट्स के लिए बहुत यूजफुल होता है कि वो जो पढ़ा है उसको रिमाइंड कर ले.
Good teachers' books, which accompany many course books, suggest a variety of procedure to help teachers use the material effectively and appropriately. यानी के जो आपके पास material है, उसको आप effectively और appropriately use कर सकते हैं when you have good teachers' books. यानी के आपने किसी अच्छे तजुर्बेकार teachers से book लिखवाई और फिर बहुत से course books को आपने study किया, तो उसके बाद आप अच्छा material बना सकते हैं. Modern course book can come with a variety of extras, including DVDs, companion websites, which offer more texts and videos, practice exercises and text material. आजकल जो books हैं, course books हैं, उनमें आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी. आपको उसमें variety, मतलब ये कि DVDs आपको मिलेंगी उसके साथ, आपको उसके साथ मुख्तलिफ websites मिलेंगी जिसका वो सिर्फ आप ही को आप ही उसमें permission मिलेगी उसको उसमें enter होने की. इसके अलावा वीडियोस भी होती है, प्रैक्टिस एक्सरसाइज बहुत सारी होती है और टेक्स्ट मटेरियल, ये चीजें आजकल जो है कोर्स बुक के साथ होती है. डू यू एग्री और डिसएग्री विद दिस? ऐसा होता है? यस सर, एग्री, एब्सोल्युटली राइट सर. बहुत सी कोर्स बुक ऐसी हैं जिनके साथ आपको ये सब चीजें मिलेंगी, ये जदीद मॉडर्न कोर्स बुक है. सर, हमारी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में भी तो है डीवीडी. अगर आपके आपने ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी देखे, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी तो हर 5 साल बाद इसका नया एडिशन आता है. एवरी आफ्टर एवरी 5 ईयर यू विल फाइंड अ न्यू एडिशन. सर, मजे की बात ये है कि नए एडिशन में आपको न्यू वर्ड्स मिलेंगे. एवरी टाइम दे इंट्रोड्यूस न्यू वर्ड्स. फॉर एग्जांपल, अभी कोरोना का मामला चल रहा है, तो कोरोना की वजह से बहुत सारे कंपाउंड वर्ड्स पड़ने, जिसमें आपके पास बहुत कॉमनली वर्ड जो है कंपाउंड वर्ड्स आपके पास क्या है. मिसाल के तौर पर एक वर्ड है आपके पास लॉकडाउन, सोशल डिस्टेंसिंग. ठीक है, सोशल डिस्टेंसिंग का वर्ड पहले नहीं था, अब ये कंपाउंड वर्ड बन चुका है. ठीक है, इस तरह से बहुत सारे और भी वर्ड्स हैं जो कि अब जो नया एडिशन या आ चुका होगा या आने वाला होगा, उसके अंदर वो सारे वर्ड्स एड हो जाएंगे और वो डिक्शनरी का हिस्सा बन जाएंगे. फिर पिक्चर के थ्रू बताते हैं बहुत सी चीज़ें, इलस्ट्रेशन के थ्रू बताते हैं, और DVDs भी अब आना शुरू होगी. तकरीबन 10 साल हो गए कि DVD, साथ में CD भी लोग देते हैं. CD हैज़ मोर मटीरियल एंड ईजी एक्सेस. ये सब आजकल इस पर शामिल है. मजीद ये कि दे कैन कीप ट्रैक ऑफ द स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन इन होमवर्क. यानी कि स्टूडेंट ने क्या कहाँ पार्टिसिपेट किया और उसके पास क्या होमवर्क होना चाहिए, सब का रिकॉर्ड इसमें होता है. एंड प्रोसेस ग्रेड्स एटसेट्रा, ऑल ऑफ विच टेक्स सम ऑफ द लोड फ्रॉम द टीचर्स शोल्डर. इससे क्या होता है, टीचर्स के ऊपर से काफी लोड उतर जाता है. तो ये तो थी इसके फेवर में आर्गुमेंट जो आपको अपनी बुक से मिल जाएंगे कि इसके फेवर में बुक कोर्स बुक के फेवर में दीज वर द आर्गुमेंट व्हिच वर गिवन. अब आइए देखते हैं कि इसके अगेंस्ट क्या आर्गुमेंट्स आए हैं. अब इसके अगेंस्ट क्या आ जाता है कि दे इम्पोज लर्निंग स्टाइल्स व्हिच मे नॉट सूट अ पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स. वो लर्निंग स्टाइल इम्पोज, यानी कि कोर्स बुक आप लेंगे, मिसाल के तौर पर मैं आप मिसाल दे रहा हूँ कि एक दफा मैं पढ़ाने गया एक इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग एक मतलब ये कि रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन में. तो वहाँ जब मैं गया तो उन्होंने मुझसे पहले ये कहा कि यार आप कौन सी बुक इस्तेमाल करेंगे. मैंने कहा जो मार्केट में मिल रही है उन बुक्स को ही इस्तेमाल करना होता है. कहा भाई उसमें तो तस्वीरें, दोज बुक्स कंटेन पिक्चर्स ऑफ गर्ल्स, पिक्चर्स ऑफ फीमेल, यू नो फीमेल्स, जैसे इंग्लिश बुक्स होती हैं उसके अंदर आपको जो उनकी एक्टिविटीज, उसमें आपको खातून हर जगह मिलेंगी, नुमाया मिलेंगी, और बास की जो होते हैं वो ड्रेसेस वगैरह पे इश्यूज होते हैं. ठीक है, अब ये चीज़ें हम जो है रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल नहीं करते. इसका मतलब है वहाँ पे हमें कोर्स बुक ही अलग बनानी होगी अकॉर्डिंग टू देयर कॉन्टेक्स्ट, और वहाँ एक रिसर्च करनी होगी, और रिसर्च के बाद फिर वहाँ के जो स्टूडेंट्स का माइंड होता है, मिसाल के तौर पर बहुत से इंग्लिश बुक्स हैं, जैसे मिसाल के तौर पर एक लैंग्वेज बुक सीरीज है लैंग्वेज इन यूज, एक आपके पास स्ट्रीम लाइन की बुक सीरीज है. अब ये वो बुक्स हैं जो कि हमारे बहुत सारे कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल नहीं हो सकते, क्योंकि हमारा जो स्टूडेंट है वो इतना ज़्यादा मतलब इंग्लिश पे अच्छा नहीं कि वो उस किताब की एक्सरसाइजेस कर सके. आर यू गेटिंग मी? यस सर. वो एक्सरसाइजेस उनको बहुत मुश्किल लगेगी. फायदा क्या हो, जब आपका स्टूडेंट एक्सरसाइज ही नहीं कर पा रहा तो वो चीज़ हमारे लिए फायदेमंद नहीं है. तो आपने क्या करना होगा, आपने उन तमाम बुक्स को पढ़कर उसको स्टडी करके अब आपने क्या करना है, यू हैव टू प्रोड्यूस ऑन योर ओन. और इसके लिए आपने एक छोटी सी रिसर्च भी की, जिस इदारे में आप जा रहे हैं वहाँ आपने रिसर्च किया, स्टूडेंट्स से उसका देखा मेंटल लेवल क्या है और उनका बैकग्राउंड को स्टडी किया. ठीक है,
और ये देखा कि यार कौन सी चीज कल्चरल कल्चर से टकरा रही है उसको आपने हटा दिया, कौन सी चीज जो यहाँ पे ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है उसको हटा दिया, पिक्चर्स में आपने एहतियात की, ठीक है, ये सब चीज करने के बाद आपने क्या किया, आपने एक कोर्स बुक डिजाइन किया। तो याद रखिएगा ये इससे प्रॉब्लम आती है कि दे इम्पोज लर्निंग स्टाइल्स विच मे नॉट सूट, पर लर्निंग स्टाइल भी कुछ डिफरेंट होते हैं बाज़ औक़ात, तो उनको भी चेंज करना पड़ता है। दे ऑफन रिलाई ऑन पीपीपी, अक्सर जो कोर्स बुक है उसका जो वो रिलाई करते हैं वो करते हैं पीपीपी। आपको मैंने पीपीपी बताया था क्या होता है, प्रेजेंटेशन पहले होती है, प्रेप प्रैक्टिस करवाते हैं, फिर उसके बाद स्टूडेंट से प्रोड्यूस करवाते हैं, तो कोर्स बुक में अक्सर ऐसे ही होता है। तो इसके बारे में कहा जाता है कि दिस मे नॉट बी इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द स्टूडेंट, कि ये स्टूडेंट्स के बेस्ट इंटरेस्ट में हो सकता है ना हो कि आप उसको इस तरीके से पढ़ाएं। फिर तीसरी चीज जो बता रहे हैं कि दे स्टाइफल सम टीचर्स क्रिएटिविटी, यानी कुछ टीचर्स की क्रिएटिविटी जो है वो स्टाइफल हो जाती है, रुक जाती है, बिकॉज कम्प्लीटिंग कोर्स बुक मटेरियल बिकम्स मोर इम्पोर्टेंट देन रियल क्लासरूम कम्युनिकेशन। या फिर वो टीचर बेचारे कोर्स बुक को कम्प्लीट करने में लग जाते हैं और रियल क्लासरूम कम्युनिकेशन जो होती है वो खत्म हो जाती है तकरीबन। सो व्हाट डू यू से अबाउट दिस? Sir, if I say about first point, so all of the student, it means use course books, some of them with different style, some of them with pictures and other things. So both are related from courses, course books. Yeah, but here the third one is there, that this stifles, यानी कि बाज़ का ऐसा भी है कि कुछ teachers की creativity को ये तबाह कर देती है। इसकी वजह ये है कि teacher पर बेचारा course book, course ही को खत्म करने के की कोशिश कर रहा होता है और उसकी अपनी कोई क्रिएटिविटी सामने नहीं आती। क्लासरूम कम्युनिकेशन, सो वी कैन बैलेंस बोथ थिंग्स। या दिस इज व्हाट इज इंपॉर्टेंट, दैट डेफिनेटली वी कैन स्किप सम मटेरियल फ्रॉम द कोर्स एंड वी कैन इंट्रोड्यूस आवर ओन। फिर कहा जा रहा है कि दे आर ऑफन ब्लैंड एंड दे आर फॉर अनइंटरेस्टिंग, यानी कि अवॉइड एनी पॉसिबल ऑफेंस और कल्चरल इनअप्रोप्रिएसी। So they often avoid any possible offense or cultural inappropriacy and therefore uninteresting. बाज़ का ऐसा इसमें होता है कि वो इन चीज़ों को अवॉइड करते हैं, यानी कि बुक्स वगैरह बनाते हैं तो उस पर उन लोगों को कहना है कि therefore they are uninteresting, ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है फिर, और ये अच्छी चीज़ है। They are not about the student's current interest, और बाज़ का ऐसा भी होता है कि कोर्स बुक एक बना दी अब वो सालों साल से चल रही है, सो दे आर नॉट अबाउट द स्टूडेंट्स करंट इंटरेस्ट, जो करंट इंटरेस्ट है उससे उसका ताल्लुक ही नहीं है। जैसे आजकल लैंग्वेज टीचिंग में देख ये भी चीज़ें कि आप करंट टॉपिक्स को लेकर आए, फॉर एग्जांपल नाउ इट इज कोरोना, सेकंड वेव और थर्ड वेव कोरोना इज देयर, सो यू कैन टॉक अबाउट दिस टॉपिक। मुख्तलिफ डेज जो हम लोग ऑब्जर्व करते हैं उन डेज का आप बात कर सकते हैं। मिसाल अगर कभी आप बीमारियों के डेज होते हैं जैसे हेपेटाइटिस डे वो आया तो आप उस पर स्टूडेंट्स को टॉपिक दे सकते हैं, डायबिटीज डे भी आप टॉपिक दे सकते हैं, इस तरह से फादर डे मदर डे पर टॉपिक देख सकते हैं। तो बुक्स में कोर्स बुक में ये चीज़ें ऐड नहीं होती। अब मुझे अभी भी याद है कि इन आई वाज टीचिंग वन लैंग्वेज थ्रू वन लैंग्वेज बुक, सो इन दैट बुक देयर वाज अ टॉपिक रिलेटेड टू वैलेंटाइन डे। अब वो टॉपिक वैलेंटाइन डे से रिलेटेड था तो मैंने उस टॉपिक को स्किप कर दिया, क्यों, बिकॉज दिस इज नॉट द पार्ट ऑफ आर कल्चर, सो वी शुड अवॉइड दोज थिंग्स विच आर नॉट द पार्ट ऑफ आर कल्चर। फिर कह रहे हैं कोर्स बुक हैव एन अनरिलेंटेड फॉर्मेट, यूनिट्स आर ऑलवेज लेड आउट द सेम वे, दिस कैन बी वेरी अनमोटिवेटिंग। तो एक ही तरह की चीज़ आपको मिलेगी तो उससे कभी कभी बंदा मोटिवेटेड नहीं होता। समटाइम दे आर बोरिंग इन अ वर्ल्ड वेयर द स्टूडेंट्स कैन फाइंड एनीथिंग दे नीड और वांट ऑन द इंटरनेट, मतलब ऐसी दुनिया जहाँ पे स्टूडेंट्स को कहीं से कोई भी चीज़ इंटरनेट के जरिए मिल सकती है। अ स्टैटिक प्री कंस्ट्रक्टेड बॉडी ऑफ मटेरियल इज सिंपली आउट ऑफ डेट। तो इस तरह से एक इस तरह की किताब या मटेरियल जो कि काफ़ी सालों साल से वो चलती हुई आ रही है अब वो चीज़ें आउट ऑफ डेट हो गई हैं, ये भी उनका कहना है। सो दीज आर डिफरेंट आर्ग्यूमेंट्स विच हैव बीन गिवन इन अगेंस्ट कोर्स बुक। अब आप इससे अग्री करते हैं डिसएग्री करते हैं, इट्स अप टू यू, बट दे आर डेफिनेटली फैक्चुअल, इनका ताल्लुक फैक्ट्स से है एंड दीज आर द थिंग विच वी हैव नॉर्मली वी कैन सी नॉर्मली। Now let's talk about further of course book.
chapter 4 remember is very important from this point of view. अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि हाउ टू यूज कोर्स बुक्स. आप लोगों ने भी देखा होगा कोर्स बुक का इस्तेमाल होता है, हाउ टू यूज इट. व्हाट थिंग्स कम्स टू योर माइंड. सर, इज देयर स्पेसिफिक पैटर्न टू यूज कोर्स बुक? ऑफ कोर्स देयर आर डिफरेंट वेज टू यूज कोर्स बुक. मिसाल के तौर पर ये आप देखें क्या कह रहे हैं, इट इज परफेक्टली पॉसिबल फॉर टीचर टू यूज अ कोर्स बुक इन द वे दैट इट राइट्स राइटर्स हैव जो राइटर ने कहा है उस लिहाज से तो बड़ा आसान है. द कॉन्टेंट्स ऑफ द बुक विल हैव बीन द रिजल्ट ऑफ केयरफुल थॉट एंड होपफुली ऑफ ट्रायलिंग रिपोर्ट एंड पायलटिंग. मेनी टीचर्स ब्रिंग देयर ओन पर्सनैलिटीज चॉइसेस एंड एबिलिटीज टू बेयर ऑन द मटीरियल दे आर यूजिंग. आपने उसमें चूज करना होता है. बाज़ औक़ात ऐसी क्लास आपको दी जाती है जिसका आईक्यू लेवल काफ़ी कम होता है. अब आप उस क्लास में आपने चूज करना होता है कि हाउ मेनी चैप्टर्स ऑफ दिस बुक आई शुड टीच देम, क्योंकि सारे चैप्टर्स पढ़ाएंगे तो इनको समझ में कुछ नहीं आएगा. तो इस तरह से आपने क्या है, आपने उन चैप्टर्स में से निकाल 20 चैप्टर्स है, यू हैव टू टीच द यू आर टू टीच 15 चैप्टर्स. अब उन 15 बेस्ट को आपने निकालना है अकॉर्डिंग टू द कॉन्टेक्स्ट, टीचिंग कॉन्टेक्स्ट. ओमिट थिंग्स दैट डोंट फिट, ये पहला आपके पास स्टेप है. ओमिट थिंग्स दैट डोंट फिट, यानी जो चीज फिट नहीं हो रही क्लास पे उसको आपने क्या करना है, ओमिट. ओमिट मीन्स उसको ड्रॉप कर देना है, आपने निकाल देना है. इफ यू फाइंड थिंग्स इन द बुक व्हिच आर नॉट अप्रोप्रिएट फॉर आवर स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आपसे कहा था कि मैं स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा था तो आई फाउंड वन टॉपिक वैलेंटाइन डे. अब हमारे कल्चर से बिल्कुल अलग है तो आप व्हाट डू यू थिंक, शुड वी डिस्कस दिस टॉपिक? नो सर, नहीं कर सकते ना ये टॉपिक डिस्कस. क्यों, इसकी वजह क्या है, व्हाई व्हाई शुड वी डिस्कस? बिकॉज इट्स नॉट अ पार्ट ऑफ आवर कल्चर. इट्स नॉट द पार्ट ऑफ आवर कल्चर, राइट. अब कल्चर अगर कोई अच्छी चीज हो तो बंदा डिस्कस कर ले, मतलब कोई चीज हमारी अगर कल्चर का हिस्सा नहीं लेकिन वो चीज अच्छी है तो हम उस पर डिस्कस कर सकते हैं. लेकिन कोई चीज जो अच्छी नहीं है, अब उनके नजर में वो कैसी है, वो अच्छी है, जो भी है वो उनका मामला, लेकिन इसके जो नेचुरल इफेक्ट्स हैं वो गलत है. नेचुरली इट हैज मेनी बैड थिंग्स, इट हैज नथिंग गुड. ये जो वैलेंटाइन डे मनाते हैं जिसमें तरह तरह की बेहियाँ और इस तरह के मामला होते हैं, फूल डे को देख लें आप, फूल डे, वैलेंटाइन डे और इस तरह से यू विल फाइंड मेनी अदर. अब मिसाल के तौर पर कोई ऐसा टॉपिक आ गया जो जिसमें बीच एक्टिविटी दिखाई जा रही है और वो क्या कहेंगे मगरबी कल्चर में से ली गई, तो वहाँ पर भी आपको कुछ पिक्चर्स इमेजेस जो होंगी वो बहुत बुरी नजर आएंगी. तो होता ये कि हम इस तरह के जो चैप्टर्स होते हैं उसको स्किप कर देते हैं. क्या करते हैं, हम उसको स्किप कर देते हैं. हम कोशिश ये करते हैं कि अपने स्टूडेंट्स को लैंग्वेज के साथ साथ अपना कल्चर भी सिखाते रहें. मिसाल के तौर पर कोशिश ये होनी चाहिए हमारी कि हम बजाय इसके कि हम स्टूडेंट्स को सिखाएं गुड मॉर्निंग या इस तरह की, हम उनको सलाम आम करें, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम. Because our main purpose is to learn the language, not their culture. ये आप ज़हन में रखिएगा. Our main target is to learn that language, not their culture. तो बाज़ औक़ात unfortunately हमारे स्टूडेंट जो है उनके कल्चर भी या हमारे टीचर कुछ ऐसे होते हैं वो कल्चर भी सिखा शुरू कर देते हैं. बाज़ औक़ात वो स्लैंग वर्ड्स सिखा देते हैं स्टूडेंट, हालांकि स्लैंग वर्ड्स इस्तेमाल नहीं करने के होते हैं. स्लैंग वर्ड्स एक पढ़ा लिखा शख्स इस्तेमाल नहीं करता लेकिन वो सिखा देते हैं. तो दिस इज रॉन्ग अप्रोच. ये वही टीचर होते हैं जिन बेचारों को इनका पता ही नहीं होता कि how to teach, what to teach and when to teach. So omit things that don't fit. ये अब आप खुद समझ चुके होंगे कि किन जो चीज़ जो फिट नहीं होती उनको आपने omit करना होता है. अच्छा, बाज़ औक़ात तीन कैटेगरीज आपके पास होती है, एक इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड लेस इम्पॉर्टेंट. तो आप उसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट को लेते हैं, लेस इम्पॉर्टेंट और इम्पॉर्टेंट को क्या करते हैं, omit कर देते हैं. Is that clear? याद रखिएगा, if you want to be a teacher, you will have to come across all these things very soon. ये चीज़ आपके जहन में होनी चाहिए कि आपको एक कोर्स बुक दी जाएगी, आपसे कहा जाएगा आप पढ़ाएं. अब उसमें आपने पहले मालूम करना है मेरे पास कितने क्लासेस होंगी, कितने डेज होंगे, कितना लेंथी कोर्स है. तो उस लिहाज से फिर आपने अपनी पूरी प्लानिंग करनी होती है, लेसन प्लानिंग आपको बताई गई है, फिर लेसन डिज़ाइन करने होते हैं, फिर उसमें आपने किस चीज़ को ऑमिट करना है, किस चीज़ को आपने पढ़ाना है, यू हैव टू डिसाइड. ये सब पहले होता है. देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दिस. ऑफकोर्स
except that if the student have bought a course book and if the teacher continually leaves parts of it out, then sooner or later they are going to start wondering why they bothered to buy the book in. तो ऐसा नहीं है कि हर चैप्टर ही आपने छोड़ना शुरू कर दिया तो वो भी गलत हो जाएगा. तो ये सोचने में आएगा हमने yes, sir, which I have experienced that this is a difficult thing to choose the what things is we have to teach or not, because when we are designing the lesson or when we are planning, so every lesson we feel that everything is important, we should teach students. Yeah, so in this situation, what we have to do? Yeah, you have to remember there will be three categories. One is most important, second is important, third is less important. So you have to go for most important things, right? So वहाँ पे आपने अपने आप को करना होता है. Okay, thank you. यही तो चीज़ है जिस पे टीचर को बहुत ज़्यादा एक्टिव होना पड़ता है. Yes, sir, of course. टीचर याद रखिएगा, टीचर इज अ काइंड ऑफ एक्टर. टीचर इज अ टीचर हैज मेनी रोल्स टू प्ले. आपने वो रोल्स भी टीचर को देखे होंगे, फैसिलिटेटर, यू नो एक्टर, फैसिलिटेटर एंड क्या मतलब मुख्तलिफ किस्म के टीचर्स के रोल हैं. समटाइम दे विल हेल्प यू, समटाइम दे विल यू नो गाइड यू. सो देर आर मल्टीपल रोल्स अ टीचर प्लेज. अच्छा, इसके बाद रिप्लेस थिंग्स विद आर ऑन चॉइस. फिर आपने कुछ चीज़ों को अपनी चॉइस से रिप्लेस करना होता है, यानी कि आप कुछ अपनी मर्जी से ऐड कर देंगे और उसको उससे रिप्लेस कर देंगे, राइट? इसकी डिटेल को आप खुद देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा. अडेप्ट एंड ऐड थिंग्स. अच्छा, कुछ चीज़ें ऐसी हुई जिसको आपने अडेप्ट करना होगा, यानी कि द बेस्ट वे ऑफ यूजिंग कोर्स बुक मटेरियल इज टू अडेप्ट व्हाट यू फाइंड देयर सो दैट वी मेक द कॉन्टेंट सम कम अलाइव फॉर आवर स्टूडेंट. स्टूडेंट्स को देख कर, यानी टीचिंग कॉन्टेक्ट को देखकर आपने उस जो चैप्टर उसमें थोड़ी चेंजेस कर लीजिए आप, और उसमें कुछ ऐड कर दें, कुछ रिमूव कर दें. ये आपने अडेप्टेशन कर दी. बस कोशिश ये होगा द मटेरियल यूजफुल एंड कैन बी यूज फॉर रिविजन, यानी कि मटेरियल यूजफुल रहे. सम सजेशन फॉर अडेप्टिंग, कुछ इसमें सजेशन दी हुई है कि आपने अडेप्ट कैसे करना है. मिसाल के तौर पर एक्ट आउट डायलॉग्स फ्रॉम द कोर्स बुक्स यूजिंग डिफरेंट कैरेक्टर्स. पुलिस ऑफिसर, आ सुपर हीरो, आ बैलेट डांसर. आप बैलेट डांसर को हटा दीजिएगा, इसकी जगह आप कुछ और ऐड कर लीजिएगा. एक्सपेंड डायलॉग्स एंड एक्सचेंजेस टू मेक देम लॉन्गर एंड मोर इंटरेस्टिंग. तो डायलॉग अगर छोटे हैं तो उसको आप लॉन्ग कर लीजिएगा. गिव देयर ओपिनियंस अबाउट एक्सरसाइजेस एंड टेक्स्ट एंड मेक सजेशंस अबाउट हाउ दे वुड चेंज देम. पुट सेंटेंसेस फ्रॉम द कोर्स बुक इनटू एन इंटरनेट सर्च इंजन टू सी इफ दे कैन फाइंड सिमिलर वंस ऑनलाइन. तो ये मुख्तलिफ उन्होंने बताए तरीके जिससे आप इनमें चेंजेस कर सकते हैं. Choose which exercises they want to do. कौन से exercises में ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं उसको choose करें. Make sentences which show the opposite of things that are said in the text. Opposite sentences बनाने, यानी ये अगर वहाँ पर नहीं तो आप इसको यू बना सकते हैं. Yes, Mr. Mansoor. ये सर आप पढ़ लीजिएगा खुद ही, टाइम हमारे पास नहीं है. You can read very simple. Sir, can you suggest any book which would be useful for us in English language teacher, means activity book, the type of book in which we found the activities for the classroom setting? Remember, you must know how to make it. आपको books मिल जाएंगी, मैं आपको बता भी दूंगा, लेकिन बात भी घूम फिर के आती है कि आपने इसमें अपनी creativity का इस्तेमाल भी. वो आपको वहाँ से 20, 30, 40 activities मिल जाएंगी, ठीक है, लेकिन उनमें से कितनी आप अपने कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल कर सकती हैं. मिसाल के तौर पे आप अगर इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ा रही हैं एक स्लम एरियाज में, या एक मतलब ये कि कुछ एरियाज हैं जो बहुत, जहाँ पे मतलब ये आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, वहाँ पे आप उन एक्टिविटीज़ को कैसे देंगी वहाँ के लिए? अच्छा, बाद जगहों पर क्लास एक घंटे की होती है, बाद जगह पर क्लास दो घंटे की होती है, बाद जगह पर 5 days a week है, बाद जगह पर 4 days a week है. तो उस लिहाज से आपको चेंज करना होता है अपने आप को. तो वो एक्टिविटीज़ की बुक्स मिल जाएंगी, लेकिन आपने उसको एज अ अकॉर्डिंग टू द कॉन्टेक्स्ट यू हैव टू यूज देम. तो ये इस तरह की चीज़ें आपने उसमें करनी होती है. और राइटिंग पे, राइटिंग की एक्टिविटी देनी तो उसमें आपने क्या करना हो, मिसाल राइट समराइज अ टेक्स्ट इन 50 words, देन 30, देन 10 words. ये आपने एक स्टूडेंट को चेंज कर दिया. पहले आपने कहा इस टेक्स्ट को 50 words में आपने समराइज करना. अब स्टूडेंट 50 words में आप उसको समराइज करने का तरीका बताएंगे ना, हाउ टू राइट अ समरी, फिर वो करेगा. फिर आपने कहा अब आपने इसको 30 words में करना है और मजीद उसको करेगा. फिर आपने कहा अब इसको आपने 10 words में करना है, वो आप इसको करेगा, वो एक्टिविटी पे लग गया.
write their own exercise sentences and give them to their classmates. खुद से आप exercise sentences बनाएं और अपने classmates के साथ share करें. Listen to a dialogue or a conversation or an audio track. They have to draw the character. फिर उसके बाद characters को आप draw करें. कौन है वो? ठीक है, ऐसा तो मतलब आपने इसे adaptation करनी है, change करना है. फिर मजीद आपको आगे यहाँ पे बता रहे हैं कि हाउ टू यूज इफेक्टिवली, यानी कि मजीद उसमें इफेक्टिवनेस कहाँ से आ सकती है. कोर्स बुक को चूज करने के लिए क्या आपको करना होगा, यानी कि आप मिसाल के ऊपर अपना एक इदारा खोल रहे हैं या आप स्टूडेंट्स को लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं. अब आपने स्टूडेंट्स को बताना है. पता चला बाज़ औक़ात जैसे कुछ डॉक्टर्स होते हैं ना, ऐसी मेडिसिन दे देते हैं कि आज खरीदो, वो मेडिसिन कहीं मिलती नहीं. एक मेडिसिन डॉक्टर ने लिखी दी थी मेरे मतलब वाइफ को, वो मेडिसिन कहीं मिली नहीं रही. बिलाख वो मेडिसिन डॉक्टर के ही क्लिनिक से मिली, पता नहीं कैसी मेडिसिन लेके देती. तो ऐसी चीज ना बताएं स्टूडेंट को जो मिले ना. तो आपने इसमें किन चीजों को देखना होगा, प्राइस एंड अवेलेबिलिटी, ज्यादा महंगी भी ना हो और अवेलेबल हो आसानी से. लेआउट डिजाइन और ईज ऑफ यूज, यानी लेआउट और डिजाइन वगैरह भी कोर्स बुक का अच्छा हो और आसानी से इस्तेमाल कर सकें आप. इंस्ट्रक्शन उसमें क्लियर हो, मेथडोलॉजी भी क्लियर हो उसमें, सिलेबस भी उसका अच्छा हो, टॉपिक कंटेंट वगैरह भी देखें उसका, ठीक है, और टीचर्स गाइड एंड टीचर सपोर्ट भी उसमें हो तो ज्यादा अच्छा है. ये चीजें हैं. फिर उसके बाद आप अपना मटेरियल कैसे डिजाइन कर सकते हैं, मैंने आपको काफी कुछ बता दिया. बाकी कुछ आप खुद देख सकते हैं कि आपका टारगेट क्या है, जो आपने अचीव करना है, गोल आपका क्या है, ठीक है. और फिर इसके अलावा इसमें एक टेस्ट होता है, वो देखना, विल इट बी इजी टू यूज, क्या ये आसान होगा इस्तेमाल करना, कैन आई यूज इट अगेन, ये सब चीजें आपके पास होती हैं. तो ये टीचिंग कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से देखा जाता है, ठीक है. तो इस चैप्टर को आप लोग पढ़ लीजिएगा, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू एज़ वेल. एनी क्वेश्चन? लेट मी टेक योर अटेंडेंस प्लीज. Yeah, does anybody have any question? No, sir. आज हम लोगों ने क्या किया उसको समराइज कर दे कोई जल्दी से. Sir, today we learned the method, direct method and audio-lingualism and technique teaching methods. So these things we have learned today. Today we have discussed popular methodology. First, we have discussed what you know methodology is, approach, method, or a procedure or technique. Kya cheeze hoti hai. Then we discussed 3.5 methods. Ye hamare paas se 3.5 methods, jisme communicative language. Hamare paas jo the 3 se 4 methods hai, jisko humne discuss kiya, grammar translation method and then the direct method. Like this, then we talked about 4 all humanistic methods, like community language learning, suggestive video, total physical response, and the silent way. और इसके बाद हम लोगों ने third session में what we discuss, the third session we discuss about course very book. Important course book. What is course book, and what are its advantages according to critics, and what are its disadvantages, and we also discuss you know. How to choose a good course book and how to change, you know, use a course book. Okay. So if you have any question regarding this, you can ask me in the next class. याद रखिएगा हमारे पास बहुत कम time है, हो सकता है एक हफ्ता हमारे पास हो जाए ज़्यादा और एक 10 दिन हमारे पास, not more than this. आप लोग की classes और हो रही हैं बाकी या खत्म हो गई हैं?